आज सुबह से ही काम पैक था तो इसीलिए पहले खाना खा लिया। बैगन। उसके बाद खाना खा के आ गया कपड़े लेने। अरे गाइस मेरा कपड़ा नहीं, इंजन पोंछने का कपड़ा। फिर गैरेज में आके देखा ये लोग इंजन का साफ सफाई कर रहा था। और ये देखो इंजन। अच्छा हमारे मतलब आपको मत सिखा चल। फिर इंजन स्टार्ट करते करते रात हो गया था। उसके बाद देखने आ गया मेरा चश्मिश दोस्त क्या पका रहा है, क्योंकि आज मेरा चश्मिश दोस्त का खाना पकाने का ड्यूटी था। मेरा चश्मिश दोस्त तो मेरे साथ बात ही नहीं कर रहा था। फिर थोड़ा देर मनाने के बाद मेरा चश्मिश दोस्त बोला,